हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको पतंजलि के दिव्य फार्मेसी के लवंगादी वटी के फ़ायदे बेनिफिट्स बता रही हूँ। इसके फ़ायदे बताने से पहले मैं बता दूँ कि इसमें क्या क्या हर्ब्स है। तो ये जो लवंगादी वटी है उसका मुख्य घटक है लवंग, और लवंग के साथ साथ इसमें है काली मिरी और बबूल है, बहेड़ा है और खैरसार है। सो खैर एक ट्री होता है, और जो खैर ट्री होता है वो खैर का पेड़ दंत समस्याओं में उपयोगी होता है और सूखी खांसी में भी राहत देता है, और यह ब्रोंकाइटिस में भी दिया जाता है। सो अगर आप इसका पैकेजिंग देखोगे तो इसमें पूरे डिटेल्स दिए हैं कि इसमें क्या क्या है, आप देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, जो लवंग होता है वो कफ दोष जो होता है अपने शरीर का, मतलब कफ को बैलेंस करने का काम करता है। सो लवंग जो होता है उसमें एंटीस्पास्मोडिक और एंटीसेप्टिक और कार्मिनेटिव गुण होते हैं। सो एंटीस्पास्मोडिक मांसपेशियों के ऐंठन को रोकता है, और कार्मिनेटिव पेट फूलना जैसे प्रॉब्लम्स से राहत दिलाता है। तो ये जो लवंगादी वटी है वो गले के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे खांसी होती है, गले में खराश होती है, आवाज़ में बिगाड़ होता है, और लैरिंगाइटिस और ट्रेक्रिटिस और ब्रोंकाइटिस, गले की सूजन जैसे रोग, श्वास नलिका की सूजन जैसे रोग, और ब्रोकियल फेफड़ों से हवा को जो ले जाने वाली नलियाँ होती है उसके लाइनिंग की सूजन के जो रोग होते हैं, उस तरह के रोग या परेशानियाँ जो होती है, या कंजक्शन होता है, सर्दी होती है, एलर्जी होती है, इन्फेक्शन होता है, उसमें उपयोगी है। तो ये एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है। सो फ्रेंड्स, ये अगर आप देखोगे इसका पैकेजिंग डिटेल्स इसके बैक साइड पे दिया हुआ है। ये सिर्फ 37 रुपीज़ का है, और इसकी शेल्फ लाइफ जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 3 इयर्स की है। तो 37 रुपीज़ में आपको 80 टैबलेट्स होती है, 80 टैबलेट्स मिलती हैं। आमतौर पे जब हम लोग मेडिसिन जब भी गले में खराश होती है तो मेडिकल स्टोर में जाके जो गले की खराश के ऊपर जो गोलियां आती हैं वो ले लेते हैं, लेकिन उनसे हमारे गले का प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं होता है, बट हम लोग उन गोलियों को खाते रहते हैं। ओके, उसके बाद में हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, क्योंकि वो गोलियां कुछ असरदार नहीं होती है। तो ये आप पूरा सील होता है, आप उसका सील देख के ही ले। ये इस तरह की गोलियां होती है, और इसको एक दिन में 1 या 2 गोली दिन में 3 बार च्यू करके, चबा चबा के धीरे धीरे खानी है। जैसे कि हम लोग कोई पेपरमिंट की गोलियां खाते हैं, धीरे धीरे चबा चबा के। इमीडिएट रिलीफ के लिए अगर आपके पास ये लवंगादी वटी जब तक आप लेते नहीं हो तब तक अगर आपके पास लवंग हो तो आप लवंग भी उसी तरह से धीरे धीरे चबा के उसका रस निकल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको किसी भी तरह का डाउट होगा तो आप पतंजलि की चिकित्सालय से कांटेक्ट करके उनकी सलाह के अनुसार इस दवाई को ले सकते हैं। इसको गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। तो आपको गले की प्रॉब्लम्स है तो आप नॉर्मल जो गले की खराश के लिए जो मेडिसिन आती है उसके बजाय ये आप ट्राई करके देख लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, थैंक यू, गुड डे, ओम नमः शिवाय, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।